إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله دینی بھائیو بزرگو عزیزو اسلامی ماں اور بہنوں اللہ تعالیٰ نے ہم پر بہت ساری نعمتیں نچھاور فرمائی ہیں انگنت نعمتیں اس نے ہمیں دی ہیں شمار سے باہر ہیں وہ خود فرماتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم اللہ کی نعمتیں گننا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے گن نہیں سکتے اتنی نعمتیں ہیں اللہ کی اسی لیے انگنت نعمتوں میں بے شمار نعمتوں میں اگر کہیں کوئی نعمت جاتی ہے تب بھی بندہ کہتا ہے الحمدللہ بہت ساری نعمتیں ابھی بھی اللہ کی ہمیں حاصل ہیں اور سب سے بڑی نعمت اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں نعمت اسلام ہے سب سے بڑی نعمت اللہ کی دی ہوئی نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت سب سے بڑا فضل سب سے بڑا انعام اللہ کا اسلام کی صورت میں جو ہمیں ملا ہے وہ ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے اپنی نعمت تمہیں دے دی ہے پوری کی پوری پورا اسلام تمہیں دے دیا اپنی پوری نعمت تم پر نچھاور کر دی اسلام کی صورت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قد افلح من ہدی الی الاسلام جسے اسلام مل گیا اسے اصل کامیابی مل گئی جسے اسلام مل گیا اسے اصل کامیابی مل گئی یہ تصور ہمارا کتنا مضبوط ہے یہ ایمان اس پہلو کا ہمارا کتنا مضبوط ہے وہ ہم دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت اسلام کی نعمت ہے جسے یہ نعمت مل گئی اسے اصل نعمت مل گئی اسی لیے جب ہم اسے اپنے لیے اللہ تعالیٰ کی اصل نعمت سمجھیں گے تو جیسے بہت ساری نعمتوں کی حفاظت اس میں بڑھوتری اس میں ترقی اس میں اور بہتری کی ہم کوششیں کرتے رہتے ہیں یہ نعمت اور بڑھ جائے اور مضبوط ہو جائے اور اچھی ہو جائے تو جب سب سے بڑی نعمت ہماری نظر میں ہمارے دل میں اسلام کی ہوگی تو ہم اس کے لیے سب سے زیادہ فکر مند بھی ہو جائیں سب سے زیادہ اور یہ نعمت اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تھرو دی ہے اس دنیا میں کس کے ذریعے ملی ہے یہ نعمت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تھرو آپ کے ذریعے آپ کے صحابہ کو اور صحابہ کے واسطے سلسلہ بسلسلہ سلسلہ بسلسلہ یہ نعمت ہم تک پہنچی ہے تو اس نعمت کو اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ماننا چاہیے اور اس نعمت کو اس نور کو یہ روشنی اس کے دشمن ہمیشہ ہمیشہ وہ یہود و نصارہ ہوں وہ مشرکین ہوں کسی بھی رنگ اور بھیس میں ہوں مسلمانوں کا بھیس کبھی پہن لیا ہو
क्योंकि ये तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी होता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ भी इस्लाम कबूल करके फिर इस्लाम के खिलाफ तोहमत लगाते थे, साजिश और प्लानिंग चलती थी कि चलो इस्लाम इस वक्त कबूल कर लो और उसके बाद शाम में या कुछ दिनों के बाद ऐलान कर दो कि इस्लाम तो बहुत बदतरीन चीज है, हम तो अंदर जा करके देख करके आए हैं। हजरत अनस बयान करते हैं, कहते हैं एक नसरानी था, क्रिश्चियन ईसाई मुसलमान हो गया, उसने सूरह बकरा पढ़ ली, आले इमरान पढ़ ली, पढ़ा लिखा आदमी था, अब वही की किताबत भी करने लगा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ। पढ़े लिखे लोग कम थे, लिखने वाले या लिखना कम लोग जानते थे, तो ये लिखने लगा भी, वही भी लिखने लगा। थोड़े दिनों के बाद ऐलान करने लगा, क्या ऐलान करने लगा, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ बयान करते हैं मैं ही तो लिख के देता था। क्या कहने लगा, कहा ये मोहम्मद जो बयान करते हैं ये वही उतरी है, ये अल्लाह का कानून आया है, आसमान से कोई हिदायत उतरी है। कहा मैं ही तो लिख करके देता था, आपको मालूम नहीं है, आप लोगों को। जबकि ये मुसलमान हुआ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्लाम में आने के बाद, सूरह बकरा सीखी, आले इमरान इसने पढ़ी और उसके बाद ये वही की किताबत करने लगा, लिखने लगा, उसके बाद ये तोहमत लगाई और ये बात फैला दिया, फैलानी शुरू कर दी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ नहीं आता, ये तो मैं लिख करके देता था, वही आप लोगों को सुनाते थे। तो अर्ज ये कर रहा था, मुसलमान बन करके मुसलमानों के भेष में आकर के कितने लोग इस्लाम के खिलाफ मुसलमानों के साथ साजिश करते हैं, खुलेआम या दरपर्दा, हम सोच भी नहीं सकते। अल्लाह ताला ने भी ये बात बयान की है, जितना जाहिर करते हैं ये दुश्मनी, जितना तुम जानते हो इनकी दुश्मनियां और इनकी अदावतें, उससे ज्यादा हैं जो छुपी हुई हैं, यानी जो प्लानिंग के साथ मंसूबा बंद साजिशों के तहत खुफिया इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ काम हो रहा है। अल्लाह ताला फरमाता है वो उससे ज्यादा है जितना जाहिर करके हो रहा है। कितने लोग इस्लाम कबूल करके इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ साजिश करते हैं कुछ नहीं पता, वो अल्लाह ही जानता है, या जितना साजिश करने वाले साजिश करते हैं वो जानते हैं, लेकिन अल्लाह ताला का कायदा है, कानून। ये हालात हर दौर में पैदा होते रहे। आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा ही देखिए, मक्की दौर से आपकी पूरी हयात तैयबा और पूरी तारीख इस्लाम की देखिए, हर दौर में इस्लाम और पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों को कुरान को बदनाम करने के लिए हर दौर में काम होता रहा, हर दौर में। कोई पीरियड ऐसा नहीं गुजरे, नहीं मिलेगा, आप ढूंढे तो नहीं मिलेगा कोई दौर ऐसा। लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है यरीदून लियुत्फिउ नूर अल्लाह बिअफवाहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिहि वलौ करिहल काफिरून। अल्लाह ताला फरमाता है ये कुफार, ये इस्लाम के दुश्मन, वो चाहे इस्लाम के नाम से मुसलमान बन करके करें वसीम रिजवी की तरह, या अलग अलग भेष में अलग अलग रंग में करें, अल्लाह ताला फरमाता है इस्लाम को बदनाम करने वाले ये चाहते हैं कि उसको बदनाम करके, इस्लाम को बदनाम करके इस्लाम का चिराग गुल कर दें, इस्लाम का चिराग बुझा दें, इस्लाम की रोशनी मिटा दें। अल्लाह ताला फरमाता है वल्लाहु मुतिम्मु नूरी, अल्लाह ताला अपना नूर पूरा करके रहेगा, अपना नूर अपना चिराग अल्लाह ताला जलाए रहेगा, भले कुफार को ये गवारा ना हो। तो कुफार इस नागवारी के बाद भी कि इस्लाम जगह जगह फैला है, बस्ती बस्ती फैला है, बस्ती बस्ती ला इला इल्लल्लाह की आवाज गूंजती है, तौहीद के नगमे गूंजते हैं, कोई बस्ती ऐसी नहीं है दुनिया की जहां इस्लाम न पहुंचा हो। हदीस है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं लयबलुगन हाज़ल अम्र मा बलगल लैल व नहार, आप फरमाते हैं रात और दिन जहां जहां है, यानी रात और दिन की जिस हिस्से तक गर्दिश होती है, जहां जहां रात आती है दिन आता है, रात जाती है दिन आता है, दिन जाता है रात आती है, यानी जिन जिन खित्तों तक दिन और रात आते जाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बोल करके गए हैं, आपकी बात हक है, अल्लाह की तरफ से है। आप फरमाते हैं जहां जहां तक रात और दिन का वजूद है वहां वहां तक इस्लाम पहुंचेगा,
ला यत्रुकुल्लाह बैत मदरी वला वबर इल्ला अदखलहुल्लाह दीन। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, कोई कच्ची बस्ती हो या पक्की, झोपड़ी हो या महल हो, कोई भी बस्ती, देहात की बस्ती हो या शहर की बस्ती, हर बस्ती में अल्लाह ताला इस्लाम को दाखिल करके रहेगा। बेइज्जत अजीज़ वो बेजुल्ले दलील, इज्जतदार उसे इज्जत के साथ ले लेगा, वो अपनी इज्जत बना लेगा और जलील उसको छोड़ करके रुसवा हो जाएगा। तो ये जलने वाले लोग, नेमतों पर जलने वाले लोग, कुरान खुद कहता है ये चाहते हैं कि तुम कुफ्र करो जल करके। ये यहूद नसारा चाहते हैं कि तुम कुफ्र कर लेते तो बेहतर था, ये हसद के मारे ऐसा कहते हैं, क्योंकि हसदन तो इस्लाम नहीं कबूल करते। ऐसा नहीं कि इस्लाम नहीं जानते, कौन नहीं इस्लाम जानता है। जो लोग इतनी बड़ी बड़ी साजिशों में आकर के और बड़ी बड़ी बुनियादी बातों पर गुफ्तगू करके कलम उठा करके बातें करते हैं, वो नहीं जानते इस्लाम को। वो अच्छी तरह कुरान गवाही देता है कि ये बहुत बड़ी तादाद में इस्लाम के खिलाफ बात करने वाले लोग ऐसे हैं जो इस्लाम को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। ये जल रहे हैं, ये जल रहे हैं, ये सिमट रहे हैं, इस्लाम बढ़ रहा है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशींगोई पूरी दुनिया खुली हुई आंखों से देख रही है कि दुनिया के खित्ते खित्ते में हम नहीं पहुंच सके, इस्लाम पहुंच रहा है। जहां का तसव्वुर करो वहां इस्लाम मौजूद है, वहां अहले इस्लाम मौजूद है। तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशींगोई है और अल्लाह ताला का वो बयान है जो उसने फरमाया है कि मेरा चिराग और मेरा हिदायत का नूर कायम रहेगा, जलता रहेगा ये चिराग, इसे बुझाने वाले बुझा नहीं सकते, चाहे जितनी साजिशें करें। कुरान के खिलाफ साजिशें करें, मुसलमानों के खिलाफ साजिशें करें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत व आबरू के साथ खेलने की कोशिश करें, ये इसके बावजूद कुछ नहीं हो सकता। हमारा काम क्या है, ये काम चलता रहेगा। हमारा काम यह है कि हम ये जानें, हमारा काम यह है कि हम ये जानें कि इस रूए जमीन पर इस्लाम रहमत बन करके आया है, हिदायत बन करके आया है, कामयाबी की जमानत बन करके आया है। अल्लाह के नबी गैरों में कहते थे तुम कामयाब हो जाओगे अगर इस्लाम कबूल कर लो। आप बाजारों में, आप रास्तों में छुप करके, कभी खुल करके, जैसे इम्कानात होते थे वैसे आप एक बात कहते थे, दिलो दिमाग में बिठाते थे, तुम कामयाब हो जाओ अगर इस्लाम ले आओ, तुम कामयाब हो जाओ अगर अपने हाथों के बनाए हुए माबूदों की पूजा और भक्ति छोड़ दो, सिर्फ उस एक अल्लाह की इबादत करो जो सारे आलम का खालिक और रब है और वो अकेला इबादत का मुस्तहिक है। कुलु ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहु, या अय्युहन नास कुलु ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहु। लोगो कबूल कर लो, गवाही दे दो ला इलाहा इल्लल्लाह की, ये कामयाबी की कुंजी है दुनिया के यहाँ, दुनिया में भी और आखिरत में भी। आप ये काम करते थे, इसके लिए आप सारी इंसानियत नहीं, सारे जहानों के लिए रहमत बना करके भेजे गए थे, सबके लिए, सबके लिए आप रहमत थे। आपके इर्द गिर्द बसने वाले आपके दुश्मन भी आपको सबसे बड़ा मेहरबान मानते थे। एक बार कुछ लोगों ने नाकाबंदी कर दिया, कहा अहले मक्का को हम राशन नहीं आने देंगे, तो एक वक्त पहुंचा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कहा आप तो बड़े मेहरबान और करीम इंसान हैं, आप हमारे साथ ये हाल नहीं बर्दाश्त कर सकते। आपने कहा नहीं, नाकाबंदी खत्म करो, खत्म करो, इनको पहुंचने वाली कोई सहूलत बंद मत करो। इतने मेहरबान थे आप कि आप एक एक शख्स के इस्लाम और हिदायत के लिए बेचैन रहा करते थे। अल्लाह ताला कहता है क्या आप अपने आप को मार डालोगे है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर ये इस्लाम नहीं कबूल करेंगे। इतना इंसानियत और अहले कुफ्र के लिए आप बेचैन रहते थे, इतना तड़पते थे, इतना तड़पते थे। आप फरमाते हैं मैं इनकी कमर पकड़ पकड़ करके इन्हें रोक लेना चाहता हूँ, जहन्नम के गड्ढे में ये भाग भाग करके गिर जाना चाहते हैं। इतने फिक्रमंद थे, इतने फिक्रमंद थे कि पत्थरों से मारने वालों के लिए भी दुआ करते थे कि अल्लाह इन्हें हिदायत दे दे। हम तो एक लफ्ज नहीं सुन सकते अपने भाई का बोला हुआ, अगर हमारे खिलाफ वो बोल दे जो कुछ कर सकते हैं कर गुजरेंगे। पत्थर मारने वाले उस नबी रहमत पर, उस मुस्तफा पर जो सबसे महबूब खलाइक है,
वो दुआ करता है अल्लाह हिदायत दे दे इनको। फरिश्ते आते हैं, कहते हैं अल्लाह की तरफ से आपकी इजाजत चाहिए, हम इन्हें कुचल देते हैं दो पहाड़ियों के बीच में। आप कहते हैं ये नहीं हिदायत लाए, मैं सोचता हूं हो सकता है इनके आने वाली जनरेशन मुसलमान हो जाए। इतने दर्दमंद थे, इतने फिक्रमंद थे, और हम सबके सारी इंसानियत के आप, सारी इंसानियत के लिए आप दलील हैं, आप उसवे हसना हैं। आपका एक एक अमल और आपकी एक एक सुन्नत इंसानियत के लिए नजात वाली सुन्नत है। एक अमल होता है सुन्नत का तो खैर फैलता है, सिर्फ इंसानों को ही नहीं, ये दरिंद चरिंद, ये शजरो हजर, ये बर्रो बहर जो है, हर तरफ अल्लाह ताला का खैर और रहमत आम होती है जब अल्लाह ताला का हुक्म और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल दरामद होता है। जब समाज में सुन्नतों पर अमल होता है तो खैर फैलता है। खैर अखलाक की बात हो, बुलंद अखलाक कितना खैर फैलाते हैं, बद अखलाकी के मुकाबले में बद अखलाकी शर कितना फैलाते हैं। मिसालों की बात नहीं है, आप देखिए इस्लाम ईमान के साथ कितने बुलंद अखलाकियात पर मुश्तमिल है, कितने बुलंद अदब कैसा सिखाता है। अदब तसव्वुर नहीं किया जा सकता, कैसे तसव्वुर किया जा सकता है, अल्लाह का सिखाया हुआ अदब और अल्लाह ताला के बताए हुए आदाब, कैसे अदब किया जाता है, कैसे अदब से बात की जाती है, कैसे अदब से उठा जाता है, कैसे अदब से बैठा जाता है, बड़ों के साथ कैसे अदब से पेश आया जाता है, वालिदैन के साथ कैसे पेश आया जाता है, बुजुर्गों के साथ कैसे पेश आया जाता है, उलमा के साथ कैसे पेश आया जाता है, छोटों के साथ, एक बीवी अपने शौहर के साथ, शौहर अपनी बीवी के साथ, कैसे समाज में एक दूसरे के साथ रहा जाता है। आप सोचिए, कुरान कहता है फला तकुल लहुमा उफ, कहा उफ भी नहीं करना, ये खिलाफ अदब है। अदब सिखाया माँ बाप के थी तो कहा उफ हूं भी नहीं करना। माँ बाप के किसी भी अमल से, किसी भी बात से अगर तुमको तकलीफ गुजरती हो तो तुम बर्दाश्त कर लेना, वो इतने बड़े तुम्हारे अदब के मुस्तहिक हैं, इतने बड़े एहतराम और तादीब के मुस्तहिक। बड़े जब बैठे हो तो छोटे बोले ना, बात करें तो सलीके से करें, बात करें तो अदब से करें। हमारा इमाम जब नमाज पढ़ाता है तो हमें सिखाया गया कि ये इमाम तुम्हारा सबसे मोहतरम है, सबसे अच्छे आपको आपने इमाम बनाया, ये तरीका है कि जो सबसे बेहतर हो तुम में उसे इमाम बनाओ। इमाम का अदब सिखाया कैसा, कहा इमाम जब भूल जाए तो सुबहान अल्लाह कह के उसे याद दिलाओ, ये मत कहो कि इमाम साहब आप भूल गए। इमाम है तो इशारा समझता है, इमाम है तो थोड़ी सी अध्यानी मौके पर समझता है क्योंकि वो इमाम। सुभान अल्लाह कहते ही, सुनते ही इमाम समझ जाता है कि अल्लाह भूल चूक से पाक है, मैं इमामत कर रहा हूं, मैं भूल रहा हूं, फौरन उसे याद आती है बात। इतना अदब सिखाता है इस्लाम, अदब और अखलाकियात को तबाह कर देने वाली चीजों से रोकता है, जिना से रोकता है, शराब से रोकता है। जिना बद अखलाकियां और हलाकतों तक ले जाती हैं फैमिलियों और समाज को, और इसी तरह शराब नशा वाली चीजें, ये सारी खबाइश और सारे क्राइम की जड़ हैं, माँ हैं, यहीं से क्राइम जन्म लेते हैं। कौन सी चीज इस्लाम की ऐसी है जो इंसान को अपील न कर दे, फितरी चीज है, नेचुरल चीज है, लेकिन जब जलता है इंसान या तो जाहिल होता है, दो ही बात है, या तो जाहिल है या तो जलता है, उसे कबूल नहीं है। कुरान गवाही देता है, कुरान कहता है ये अहले किताब यारिफूनहु कमा यारिफूना अबनाहुम, ये तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतने अच्छे ढंग से जानते हैं जैसे अपने बेटों को, अपने बेटों को जानने पहचानने में किसी को शुभा होता है। कुरान गवाही देता है कि ये इस तरह जानते हैं। और वाकया देखिए अब्दुल्लाह इब्ने सलाम का, गुआए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, सुना तो था आपका तस्करा, ये तौरात के और यहूद के बहुत बड़े आलिम थे। आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना पहुंचे, जिस दिन पहुंचे हिजरत फरमा करके, सवाल किया कुछ, आपने जवाब दिया, आप फरमाते हैं अफशुस्सलाम अफशुस्सलाम वातिमुत्ताम वसलुल अरहाम, सलाम आपस में आप आम करो, सलामती की दुआ दो एक दूसरे को, एक दूसरे को खाना खिलाओ, अमीरों ही को नहीं, अमीरों गरीबों सबको खिलाओ और रिश्तों को जोड़ो। रात में नमाज पढ़ो उस वक्त, असल नमाज तो वो है जो देखी न जाए, अल्लाह के लिए
वो तहज्जुद की नमाज है। आप फरमाते हैं उस वक्त नमाज पढ़ो जब लोग सोए हो। आप फरमाते हैं जन्नत में सलामती के साथ बिना किसी रुकावट चले जाओ, दाखिल हो जाओ। हजरत अब्दुल्लाह इब्न सलाम कहते हैं पैगंबर के सिवा रसूल के सिवा इतनी बुलंद बात कोई नहीं बयान कर सकता। यहूद का सबसे बड़ा आलिम, यहूद के सबसे बड़े आलिम, तौरात के सबसे बड़े आलिम कहते हैं इतनी बुलंद बात अखलाकियात में, इतनी बुलंद बात नबी और रसूल के सिवा कोई नहीं कर सकता। कलिमा पढ़ लिया आपके हाथ पर, कलिमा पढ़ लिया। मैं अर्ज ये कर रहा था, जहन में ये रखिए कि जो लोग इस्लाम के खिलाफ बातें करते हैं क्या वो इस्लाम को नहीं पहचानते? हम मुसलमान हैं, हम इस्लाम के खिलाफ काम करते हैं तो हम इस्लाम नहीं जानते? हम जानते हैं, हम गलती करते हैं, हमें शर्मिंदगी होती है, शर्मिंदा होना चाहिए जिस जिस सुन्नत और इस्लाम के खिलाफ हम कोई काम करते हैं, तो ये जानते हैं। देखिए अब्दुल्लाह इब्न सलाम ने कलिमा पढ़ लिया और फरमाने लगे, कहने लगे मेरी कौम यहूद जो है ये बड़ी तोहमत लगाने वाली है, बड़ी तोहमत, बुहतानबाज। क्या कहेंगे? बुहतानबाज, बड़ी तोहमत लगाने वाली मेरी कौम है। अभी उन्हें पता चलेगा मैं मुसलमान हो गया तो मालूम नहीं क्या क्या कहेंगे, मालूम नहीं क्या क्या कहेंगे। तो मैं चाहता हूं कि मेरी कौम के लोगों को या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप बुला लीजिए, जरा मेरे बारे में पूछ लीजिए, उसके बाद डिक्लेयर हो जाए। मैं पर्दे में हो जाता हूं, आपने बुलवाया, कुछ लोगों को बुलवाया, ये पर्दे में चले गए, ओट में पर्दे में पूछा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कहा बताइए कि अब्दुल्लाह इब्न सलाम कैसे आदमी हैं? आप यहूदियों में, आप कौम यहूद में अब्दुल्लाह इब्न सलाम कैसे इंसान हैं आपके? तो कहने लगे ये लोग आलिमुन अब्नु आलिमिना। कहा हमारे आलिम हैं, हमारे बड़े आलिम हैं और आलिम के हमारे बेटे हैं, उनके बाप भी आलिम थे। ये भी फजीलत की बात है इंसान के कि वो आलिम हो उसकी औलाद भी आलिम हो। कहा कि उनके अब्बा भी आलिम थे, खैर ना उबनो खैर ना। कहते हम में सबसे अच्छे हैं वो और सबसे अच्छे बाप के बेटे हैं वो। अल्लाह के नबी के सामने देखिए वही पर्दे में हैं अब्दुल्लाह इब्न सलाम सुन रहे हैं, जाहिर सी बात है सुन रहे होंगे। बात पूछ ली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और इन लोगों ने गवाही दी। उसके बाद वो पर्दे से बाहर आए, सबके सामने कहते हैं देखो मैंने इस्लाम कबूल कर लिया, आप वही रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनका हम इंतजार करते थे। हम ये समझते थे कि हमारे बीच में आएंगे, यहूदी ये समझते थे कि आने वाला आखिरी रसूल हमारे बीच में आएगा। कहा ये वही रसूल है। उसी मजलिस में कहते हैं वही लोग जिन्होंने कहा था कि हमारे आलिम हैं, हमारे बड़े आलिम के बेटे हैं, हम में सबसे अच्छे हैं अब्दुल्लाह इब्न सलाम और हम में सबसे अच्छे बाप के बेटे हैं, कहते हैं शर्रना इब्न शर्रना। उसी जबान से उसी मजलिस में उन यहूदियों ने कहा हम में सबसे बदतरीन आदमी अब्दुल्लाह इब्न सलाम है, इसका बाप भी सबसे बदतरीन आदमी था। तो आप ये ना समझें ये दुनिया की साजिश और दुनिया के धोखे और हसद और तोहमतों के सिलसिले ये चलते रहते हैं, जानने के बाद भी चलते रहते हैं। इस सच्चाई को हमें समझ के चलना है कि ये सिलसिला चलता रहेगा। अल्लाह ताला फरमाता है तुम कुछ भी कर लो, तुम कुछ भी कर लो, यहूदो नसारा और मुशरिकीन का एक तबका कभी तुमसे खुश नहीं हो सकता। हत्ता तत्तबिया मिल्लतहुम, यहां तक कि तुम बुतपरस्ती पर आ जाओ, कुफ्र पर। तो जो कुफ्र पे आ जाता है वो इनके आगोश में आ जाता है, इनका सबसे चहेता हो जाता है, सब बिछावर हो जाता है उसके लिए जो कुफ्र करने लगे या इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ बोलना शुरू कर दे, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इंसल्ट करना शुरू कर दे, वो सबसे चहेता हो जाए। लन तरजा अनकल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिया मिल्लतहुम, ये नहीं खुश हो सकते। ये कुछ भी आप करें ये नहीं खुश हो सकते, ये तो रात दिन की इनकी वो है। हमारे लिए तरीका ये है कि हम इन चीजों को समझ के चले, इन चीजों को हम जान के चले। देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतर समाज के लिए कोई नहीं था। पढ़िए आप सीरत और सीरत को अपनी जिंदगी में उतारिए, सीरत लेकर के चलिए। प्यारे नबी से बेहतर समाज में कोई नहीं था। समाज का हमदर्द, समाज का गमगुसार, समाज का मददगार, समाज के लिए काम आने वाला आपसे ज्यादा सोशल कोई नहीं था, कोई नहीं था। सब गवाही देते थे आपसे ज्यादा सच्चा कोई नहीं था,
आपसे ज्यादा अमानतदार कोई नहीं था। मक्का में लोग अपनी अपनी अमानतें ला करके आपके पास रख देते थे, हमारी अमानतें यहाँ महफूज रहेंगी। लेकिन जब आपने इस्लाम का ऐलान किया कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, तुम्हारे बीच में रसूल बना करके भेजा गया हूँ सारे इंसानों के लिए, तो क्या फरमाया, क्या फरमाया, या यूहन्ना सुकूलू ला इलाहा इल्लल्लाह, तो अपने आप के बाजारों में जहां से अंदर बाहर के लोग जमा होते हैं, कहीं बाहर से लोग आते हैं, दूसरे ममालिक के लोग आते हैं, बाजारों से तिजारती सामान का लेना देना होता है, गली गली घूम घूम करके बताते थे कि हमारे बीच में एक मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खबरदार उसकी बात में नहीं आ जाना, सुनना मत, सुनना मत। और कहते हैं मोहम्मद नहीं वो मुजम्मम है, प्यारे नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहते हैं मुझसे इनकी गाली और इनका ताना अल्लाह ताला ने कैसे दूर किया है, सही बुखारी में है। आप फरमाते हैं ये मुजम्मम को गाली देते हैं, मेरा नाम तो मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और अल्लाह ताला अपने नबी से दुनिया की इंसल्ट और गुस्ताखी की बातों को दूर करने के लिए काफी है, अगर हमारे पास ताकत नहीं है। हमारे पास ताकत है किसी बदजबान की बदजबानी पर उसकी जबान बंद करने की, तो हम उसके जिम्मेदार हैं। ये हुकूमतों का काम है, ये सिस्टम का काम है। हमारे मुल्क की अदालत, हमारे मुल्क में भी कानून आना चाहिए जैसे सभी बरतते हैं, किसी मेजॉरिटी के किसी मतलब किसी जिसकी भक्ति होती हो, जो देवी देवता हो, कोई गाली देकर के देखे, मुसलमान तो गाली नहीं दे सकता, इसलिए नहीं गाली दे सकता, शऊर और समझ के साथ, अगर वो समझता है कि इस्लाम तो मना करता है, कुरान तो मना करता है कि किसी के माबूद और देवी देवता की शान में तुम गुस्ताखी नहीं कर सकते, इंसल्ट का कोई वर्ड यूज नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते, तुम्हारे लिए मना है। लेकिन कोई दूसरा इनको कुछ कह करके देखे तो देखिए कानून और जाब्ते और आजादी तक की भी कोई बात वही रह जाएगी। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम के खिलाफ कोई कितनी भी बात करे तो लगता ऐसा है कि कोई आजादी अंदर से दी हुई। लेकिन ठीक है, हमारी जिम्मेदारी इतनी है कि हम कहें, हम अपनी इख्तदार से अपनी हुकूमत के आयवानों में बैठे हुए लोगों से कहें कि आप बैठे हो किसी मुअज्जज इंसान की, एक चौथाई से ज्यादा दुनिया जिसकी अजमत, जिसकी हशमत, जिसका एहतराम, जिसकी नबूवत को मानती है और जिसके नक्शे कदम पर चलने को अपने लिए कामयाबी की जमानत मानती है, जो उनके लिए उनके माँ बाप से भी ज्यादा महबूब है, उनकी जान से भी ज्यादा महबूब है, उनको गालियां देकर के उनको तड़पाओ मत। ये तुम्हारा काम है, तुम्हारे हाथ में हुकूमत, तुम्हारे हाथ में इख्तदार है, ये तुम्हारा काम है। क्यों, किसी को गाली देना ये कोई तहजीब की बात नहीं, ये अंदर की अदावत और दुश्मनी और हसद की बात हो सकती है, इंतहाई जहालत की बात हो सकती है। हमारा काम उनसे कहे, हमारे इम्कान में नहीं है कि हम किसी अल्लाह के नबी को गाली देने वाले, इस्लाम को गाली देने वाले के खिलाफ हम उठ खड़े हो, उस पर हमले करने की तदबीरें करें, उसके साथ कुछ कर गुजरने की प्लानिंग करें, यह हमारी जिम्मेदारी नहीं है, ये उनकी जिम्मेदारी है जिनके हाथ में अमनो अमान शांति और लोगों के जज्बात को समझने की जिम्मेदारी है और उन जज्बात की फिक्र करने की जिम्मेदारी है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ताला फरमाता, हमें आपको समझा रहा है, देखिए प्यारे नबी के साथ क्या नहीं हुआ, आप खुद फरमाते हैं मेरे साथ जितनी अजियतें गुजरी हैं दी गई हैं किसी के साथ नहीं, कोई भी अजियत का पहलू आप देख लो छूटा नहीं। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं एक दिन अबू जहल ने कहा ये मोहम्मद सुनता हूं कि ये जमीन पे सजदा करते हैं, तो बताया गया कि हाँ, तो कहा आप अगर मैंने जमीन पे सजदा करते हुए देख लिया तो मैं गर्दन मरोड़ दूंगा या ऐसा वैसा कर डालूंगा। एक दिन इत्तेफाक से आप सजदे में थे और ये अबू जहल इस उम्मत का फिरौन पहुंचा तो इसने सोचा कि सजदे में आप पर चढ़ करके आपकी गर्दन दबा दूं, जैसे लपका वैसे अल्लाह के फरिश्ते बीच में आए और ढकेल दिया पीछे। वो आगे ऐसे ऐसे करके बढ़ता है, रिवायत में आता है ऐसे ऐसे हाथ का बचाव करता है और पीछे चला जाता है। बाद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, कहा ये फरिश्ते थे मेरी हिफाजत कर रहे थे, अगर वो और आगे बढ़ता तो उसके एक एक उज़्व को फरिश्ते उचक लेते। इन्ना कफ़ैनाकल मुस्तहज़ईन,
अल्लाह ताला फरमाता है कि ए नबी, आपका मजाक और आपका इंसल्ट करने वालों के लिए मैं काफी हूँ, मैं काफी हूँ। मुसलमान कभी इस बहस में न पड़ जाए, हमारे नौजवान कभी इस जज्बात में न चले जाए कि हम कुछ नहीं कर सके तो हम जिम्मेदारी से बरी नहीं हो सके। जो हमारी इस्तेतात में नहीं है, हम कानून को और इसी तरह मतलब नज्म जब्त को कभी भी अपने हाथ में नहीं लेंगे। कानून कानून का काम करे, कानून अपना नहीं काम करेगा तो हम लाकानूनियत नहीं फैला सकते। किसी पर हमला करके, किसी के खिलाफ आवाम को, लोगों को उकसा करके, हमें यह समझना है कि जिससे हम नहीं निपटेंगे क्या हमारा अल्लाह काफी नहीं है। अल्लाह फरमाता है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके लिए हम काफी हैं इनके मुकाबले में जो आपका टट्टा उड़ाते। उसका जिक्र कर रहा था मैं, वो बात रह गई थी कि वो जो नसरानी मुसलमान हुआ था, सही बुखारी का वाकया है, वो नसरानी जो मुसलमान हुआ था और जिसने सूरह बकरा और आले इमरान पढ़ ली, उसके बाद वो अल्लाह के नबी के पास वही लिखने लगा, फिर उसने ऐलान कर दिया, तोहमत लगाना शुरू कर दिया ताकि ज्यादा मुअसर हो ये बात। मुसलमानों की सफों में मुसलमान बन करके आने वाले या रहने वाले बहुत से लोग होते हैं, हाँ, जो दूसरों के होते हैं बहुत से लोग। हमें बाद में अंदाजा होता है, लोगों को बाद में अंदाजा होता है। इसीलिए कहते हैं अक्लमंद वो है जो वक्त पर समझे, बेवकूफ वो लोग होते हैं जो बाद में समझते हैं। तो ये शख्स, इस शख्स को मौत आ गई, इसको मौत आ गई इस नसरानी की। अब ले गए नसरानी लोग, इसे दफन कर दिए। सुबह इसकी लाश जो है ऐसे ही बाहर पड़ी हुई थी, कब्र ने उसकी लाश को फेंक दिया। अब फिर प्रोपेगेंडा किया ईसाइयों ने, कहा मुसलमानों को बर्दाश्त नहीं हुआ, उसने सच्चाई समझी मुसलमान होने के बाद, अब जब सच्चाई का पर्दा उठा दिया तो मुसलमान बर्दाश्त करने को तैयार नहीं, ये मुसलमानों ने कब्र खोद दिया है। और गहरी खोदा उस दिन, और गहरी खोद करके दफन किया। फिर दूसरे दिन यही हुआ, फिर यही प्रोपेगेंडा किया और उसके बाद और बहुत ज्यादा गहरी खोद करके दफन कर दिया। तीसरे दिन भी यही हुआ। उसके बाद ये कहते हैं लगता है कि ये ऊपर वाले ही की तरफ से है। इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कभी कभी अल्लाह ताला नबी के गुस्ताखों को और आपकी इंसल्ट करने वालों को ऐसी सजा देता है, दिखाता है रब्बुल आलमीन, और ये बताना चाहता है कि तुम्हारा काम सब्र और तकवा है, तुम्हारा काम नबी की सुन्नतों की पैरवी है कि अल्लाह की मदद उतरे, तुम्हारा काम यह है। जो काम तुम्हारा नहीं, इमाम इब्न तैमिया फरमाते हैं फर्ज है मुसलमानों के ऊपर, अगर उनके पास इस्तेआत है, यानी हुकूमतों पर, कि जो लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करते हैं, आपको गालियां देते हैं खुलेआम, उनको रोक दें, उनको रोक दें। क्या कहते हैं, हसबे इम्कान, उनके ताकत और कंट्रोल में है तो, जिसके ताकत और कंट्रोल में है वो ये काम न करें, नहीं तो और मुश्किल और बदनामी की बात होगी। तो ये चीज मेरे भाइयों, ये चीज समझना बहुत जरूरी है और हम सबको इसलिए समझना जरूरी है कि आज तो ऐसा लगता है कि जैसे मुसलमानों की इज्जत और आबरू और उनके इंसल्ट के काम को जैसे प्रमोट किया जा रहा है, जैसे मतलब लोगों को दुख कैसे पहुंच सकता है मुसलमानों को। लेकिन हमारा काम एहतियात से भी बचना है, इल्ला कि आपकी क़यादत कहे, आपके जिम्मेदार लोग कहें, एहतजाज में भी कोई फायदा नहीं। चाहते हैं ऐसे हालात पैदा करके आपको एहतजाज पे खड़ा करें और आप एहतजाज के माहौल को कंट्रोल भी ना कर पाए, फिर उसके बाद उस मौत के अंदर वो जो चाहे करें और उसके बाद आपके खिलाफ चार्ज हो जाए। एहतजाज से भी बचना जरूरी है, कोई भी नाराजगी नहीं निकल जाना सही है एहतजाज और मुजाहरों के नाम पर। क्यों, जब तक कंट्रोल ना हो, पब्लिक नौजवानों को कंट्रोल करना आसान नहीं है। मसाइल को हल करने के लिए, किसी मुनकर को दबाने के लिए वो काम ना करो कि उससे ज्यादा मुनकर खड़ा हो जाए। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला वली है, अल्लाह असल मददगार है, अल्लाह काफी है, हसबुनल्लाह, हसबुनल्लाह व निमल वकील। और ये सबक दुनिया के लिए भी है, ये बातें जो की जा रही है ये सिर्फ आपके लिए नहीं है, ये सारी दुनिया के लिए बात की जा रही है कि जो लोग इस्लाम की सच्चाई और सच्चे रसूल और सारी इंसानियत और कायनात के लिए, सारे जहानों के लिए रहमत अमन शांति बन करके आए हुए रसूल की इंसल्ट करेगा वो जलील होगा। अल्लाह ताला ने बड़ी सराहत के साथ ये बातें बयान की है कि अजाब है दुनिया और आखिरत में उनके लिए, अजाब है उनके लिए जो लोग अल्लाह और उसके रसूल को ईजा देंगे।
तो मेरे भाइयों ये बात वसूली तौर पर समझना जरूरी है। हमारे लिए काम यह है कि हम सुन्नतों को जिंदा करें, सुन्नतों को आम करें, इस्लाम के पैगाम को आम करें, इस्लाम के कैरेक्टर को आम करें, इस्लाम का नुमाइंदा और फरजंदे इस्लाम बन करके रहे। इस्लाम ने जिन चीजों को हराम किया है उनसे बचें, मामलात की दुरुस्तगी का काम करें, छोटे बड़ों के साथ एहतराम करें, गैरों के साथ। यहूदी क्या क्या करते थे, जहर दिया कि आपको मार दें, कितनी प्लानिंग की बयान नहीं किया जा सकता बर वक्त, लेकिन अल्लाह के नबी का उनके साथ मामला जारी था। आपकी वफात हुई 30 सा जौ, एक सा तकरीबन 2.5 किलो का होता है, 30 सा जौ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर्ज लिए हुए थे यहूदियों से। सही बुखारी में वाकया है। आपकी वफात हुई, आपकी जिरा गिरवी थी, रहन रखी हुई थी उनके पास। तो ऐसा नहीं है कि किसी काफिर की तरफ से कोई बात आ जाए या मुस्लिम नुमा काफिर की तरफ से कोई बात आ जाए तो हम फैसले लेने लगे। यहूद क्या क्या करते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनके साथ मुआमलात थे, लेन देन थे, बहुत सारी मिसालें हैं। तो इन चीजों को भी समझना जरूरी है। वक्त का ये बहुत बड़ा मसला है। लोग कहीं से भी कोई आवाज उठाई बायकॉट करो, बायकॉट हमारा आपका काम नहीं है, बायकॉट हुकूमतें कराती हैं। ऐसे ही कोई खड़ा हो गया बायकॉट करो, ये मुअसिर के बजाय गैर मुअसिर मजाक बन जाता है, मजाक। उसके लिए कायदे जाबते हैं, अल्लाह ताला हम सबको समझ अता फरमाए। और जो कुछ बातें कही गई हैं किताब व सुन्नत की रोशनी में, वसूलों की रोशनी में, अल्लाह ताला उन्हीं की रोशनी में अल्लाह ताला हम सबको चलने की तौफीक अता फरमाए। रब्बुल आलमीन, जो लोग इस्लाम के खिलाफ, पैगंबर इस्लाम के खिलाफ जहालत में मुब्तला है, नहीं जानते, अल्लाह ताला उन तक तू अपना नूर इस्लाम, पैगंबर इस्लाम की सीरत पहुंचा और हम सबको कोशिशें करने की तौफीक दे कि हम अपने इल्म और कैरेक्टर से गैरों तक इस्लाम की नुमाइंदगी करें। और ऐ अल्लाह, जो लोग इस्लाम समझ करके इस्लाम के खिलाफ साजिशें करते हैं, इंसल्ट करते हैं, जो इंसल्ट हमें हथियार से कोई मारे इतना बेचैन नहीं करेगा जितना गाली दे करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, मुसलमानों को बेचैन करता है, ऐ अल्लाह ताला तू इनसे बेहतर ढंग से निपटने के लिए काफी है। ऐ अल्लाह, इनसे जो बेहतर सलूक हो सकता है, इनके हक में जो सलूक हो सकता है, ऐ अल्लाह ताला तू वो कर, और तू वो करने वाला है। रब्बुल आलमीन हमें तकवा की तौफीक दे, हमें ऐसे हालात में सब्र की तौफीक दे। ऐ अल्लाह ताला, इस्लाम का बोलबाला हो, हक का बोलबाला हो, हमें हक का नुमाइंदा बना, हक के लिए हमें कोशिशें करने की तौफीक दे। रब्बुल आलमीन हमारे नौजवानों को, अजीज बच्चों को, भाइयों को और बेटियों और बेटियों को ऐ अल्लाह ताला इस्लाम से मोहब्बत की तौफीक दे दे, इस्लाम उनके दिलों में रचा बसा दे। इस्लाम के लिए वो जज्बे में और जोश में आते तो हैं, इसमें कोई शुबा नहीं, लेकिन इस्लाम लेकर के चलते नहीं हैं। ऐ अल्लाह, इस्लाम को लेकर के और सुन्नतों को लेकर के चलने वाला उन्हें बना दे। रब्बुल आलमीन, जब तक हम जिंदा रहें, तेरे दीन पर रहें, तेरी तौहीद पर रहें, तेरे नबी की सुन्नत पर रहें, तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मसलक पर रहें, और ऐ अल्लाह इसी पर हमारी मौत हो। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। وآخر دعوانا أن الحمد لله.